आज मैं आपको हल्दी के घरेलू नुस्खे बता रही हूँ जो खांसी जुकाम वगैरह में काम आएंगे। इस नुस्खे के लिए हल्दी, शक्कर, पानी 3 चीज़ चाहिए जो हर घर में होती है। और आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच शक्कर और आधा कटोरी पानी मिक्स करके पी जाइए। इससे से गले में राहत होगी। जिन लोग को डायबिटीज़ है वो शक्कर के बदले हनी में शहद का उपयोग कर सकते हैं और पी सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा खांसी जुकाम है तो आप इसको जितनी बार चाहे इतनी बार पी सकते हैं। अगर ऑफिस स्कूल जाते हो तो बॉटल में ये भर के ले जा सकते हो, इससे फ़ायदा ही होगा। आज मैं आपको दूसरा नुस्खा भी सिखा रही हूँ जो सर्दी जुकाम में काम आता है। इसमें आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच शक्कर, आधा चम्मच घी और आधा कटोरी दूध लेके मिक्स करने का और ज़रा गरम करने का, गरम करके पी जाने का। इसको आप सुबह में उठ के पी सकते हैं, रात को सोने से पहले पी सकते हैं, जिससे जुकाम में भी फ़ायदा रहेगा और पेट भी साफ आएगा। हल्दी में कई गुण है और वो एंटीसेप्टिक है। अगर आपको खरोच हुई या कुछ लग गया, खून बह रहा हो तो हल्दी लेके ऐसे दबा देने से खून बहता बंद हो जाएगा और एंटीसेप्टिक होने से उसको इन्फेक्शन भी नहीं लगेगा। और एक नुस्खा है कि दूध लेके उसके अंदर 1 चम्मच हल्दी डाल के उससे नहाने से स्किन को बहुत फ़ायदा होता है, चमकती रहती है और मुलायम रहती है।